है दवा वगैरह तो दे दो यार। जिन्ने को उधर कर ले जरा तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। स्वागत है आपका फिर से रंजना के तहलका चैनल में। आज फिर मैं तहलका मचाने के लिए आ गई हूँ। आज जो तहलका है ना वो मैं तो मचाई नहीं हूँ, प्लस मेरे साथ कुछ और तहलका मचाने वाला है। मतलब बता देती हूँ कि कौन सा प्रैंक है। वैसे तो आपने टाइटल में देख लिया होगा कौन सा प्रैंक है। हमारे मतलब आपको मत सिखा चल। तो आज हम तहलका मचाने वाले हैं फार्टिंग प्रैंक करके। मतलब आज पाद के तहलका मचने वाला है। डुग्गू मेरे साथ है, वो अभी से नौटंकी करने बैठ गए। मैंने कहा था पापा आएंगे तब सोने की एक्टिंग करना है। उठो ली उठो। डुग्गू आपको पता है फाट मतलब क्या होता है? उठ के तो बताओ ना। हाँ, फाट मतलब क्या होता है? पुद्दू करना। ठीक तो कितनी बात तो डुग्गू सुनो, मैं प्रैंक करूंगी, आपको सिर्फ सोने की एक्टिंग करनी है, ठीक है? ओके, पापा को बता मत देना, पापा के चेले हो तुम, ठीक है? चलो सोने की। हाँ चेला ही कह रहा है, मैं पापा का चेला ही रहूँगा। ये हुई ना बात। ठीक है, तो चलिए नवीन के आने का इंतज़ार करते हैं। नीचे गए हैं वो लॉक लगाने के लिए। वो जैसे ही लॉक लगा के आते हैं मैं प्रैंक स्टार्ट करती हूँ अपना, ठीक है? तब तक मैंने यहाँ पे स्पीकर रख दिया है और ये रहा मेरा फ़ोन। तो चलिए प्रैंक स्टार्ट करती हूँ और आपसे मिलती हूँ वीडियो के एंड में, ठीक है? ओके। 5 minutes later. बड़ी जल्दी सटक ली क्यों? हाँ अरे अरे मम्मी कितना पादते हो, कितनी बद्दू करते हो। इतनी बार कहा है कि तुम यार अपने एसिडिटी वाली खा लिया करो यार। तुमने यार बेकार की छोली कुलचे खिला दी यार मुझे। हाँ मैंने खिलाया, मैंने तेरे मुंह में ठूसे थे या तूने ठूसे अपने मुंह में? तेरी डग्गू इधर आ बेटा। अब तेरी मम्मी ना नवीन यार पेट में कुछ भारीपन सा लग रहा है। भारीपन सा मुझे ऐसा लग रहा है कि पाद मार रही है, टट्टी कर रही है बैठे बैठे। नवीन कुछ है दवा वगैरह तो दे दो यार, पेट में कुछ दर्द सा भी हो रहा है। कुछ है क्या यार तुम्हारे पास हाजमोला वगैरह? है भग जाए यहाँ से, डॉक्टर से दवा लेकर आ। अरे आज वो कौन सा डॉक्टर बैठा है यार? मैं तो बोल देती पेट खराब था तो तना पाद रही है। ओले बाबा ये पाद रही है, साथ साथ में तू ऐसी आवाज निकाल रही है। गंदी गंदी आवाज निकाल रही है। अरे यार तुम्हें तो पता है पेट हल्का हो रहा है गैस निकलने से। अच्छा। तो पता है गैस निकलने से पेट हल्का होता है थोड़ा सा। बे तो हल्का कर रही है और हमारा दिमाग भारी कर रही है। डुग्गू बेटा तू इधर ही घुसा जा रहा है यार। तेरी मम्मी पाद रही है और तू इधर ही है। चल इधर आ जा, इधर सो। लड़का है यार उसको जिन्ने को उधर कर ले। मेरी एक लात पड़ गई ना तो तेरे सबरे पाद बंद हो जाएंगे तेरे। तो करना तो निकालो नहीं, पेट में दर्द हो रहा, प्रॉब्लम हो रही है, रात में दर्द हो जाएगा। और तेरे को प्रॉब्लम थी तो तूने बताई, अगर रोक लिया मैं ना मेडिसिन ले आता ना मैं। अरे तो अभी लेटी हूँ ना यार, तो अभी लेटी हूँ। पेट में गुड़ सी होने लगी, फिर ये स्टार्ट हो गया। अब जब तेरे को प्रॉब्लम थी दोपहर में तूने छोले कुलचे खा लिए, ठीक है? फिर अभी तेरे को खाना खाने की जरूरत थी, खिचड़ी खानी चाहिए थी ना। अरे यार इतने टेस्टी छोले कुलचे कौन छोड़ता है यार। अबे मैं अभी की बात कर रहा हूँ। दोपहर में छोले कुलचे खाए तो खाए, अभी तुम खाना नहीं खाती। अरे यार पेट में दर्द हो रहा है, ऊपर से परेशान मत करो। ले अब पेट में दर्द हो रहा है, दिए जा रहे हो, पेट में इतना दर्द हो रहा है। बाहें बाहें गैस निकाल ली है फिर भी तेरे पेट में दर्द हो रहा है। तू नाक बंद कर ले भाई।
Once more! Once more! Once more! और ले मेरे मुंह पे रख दे। एक तो मेरे दर्द हो रहा है पेट में, ऊपर से मार हो रहे हो। मैंने धीरे पार ले, तेरा लोवर ही फट जाएगा। इसके वॉल्यूम कम कर दूं ना, मेरे पास वो है ना, वो कोई म्यूजिक सिस्टम हो रहा है, इसका वॉल्यूम कम कर दूं मैं कि कम और ज्यादा? पागल यार, पार्ट है यार, अपने उससे निकलते हैं। दिमाग खराब करके रख दिया तुमने। वाह दीदी, वाह दीदी। नहीं दीदी वाह। नवीन यार, अब थोड़ा सा पेट हल्का हुआ लग रहा है। अबे हल्का हो रहा है सर, तू रख है। तेरी आवाज तो बड़ी सुरीली निकल रही है पादने का। है तो दम लगा के पाते हैं ना ऐसे करके, फिर जब निकल जाते तो ऐसा होता। ये है। चलो बस सो जाती हूँ, थोड़ा सा पेट हल्का हो गया मेरा। भैंस हो जाने दे। और अपने लिए ना अलग ब्लैंकेट लेकर आ, इस ब्लैंकेट को मत सड़ा, ठीक है? ले आना जरा। एक तो बेबी बीमार है, ऊपर से मुझे मार हो रहा है। बीमार है? बीवी इतनी खब्बड़ है, खा के यहाँ पादने बैठी है। पूरा कमरा सड़ा के रख दिया बदबू से। और तुम जो रात में पाते हो तो कुछ सुबह 4 बजे से तुम्हारा अलार्म शुरू हो जाता है, तो पूरा बिस्तर हिला देते हो, पूरा बेड हिल जाता है, पता है? बैठ जाता है। अब थोड़ा सा बैठ जाऊं दूसरे पोजीशन में, हो सकता है गैस अच्छे से और रिलीज होगी। अभी और अच्छे से निकालेगी। हाँ। मतलब जो कम निकल रही थी। हैं? थोड़ी सी आई है यार। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। ये तो ज्यादा ही लंबा हो गया यार, ये तो कुछ ज्यादा ही लंबा हो गया। तभी तो पता चल गई ना, ये पादने की आवाज नहीं है, ये तो टट्टी करने की आवाज लगा दी तूने। प्रैंक तेरा पकड़ा गया तेरा। एक बात सुनो, मतलब कोई बात करता है तो मतलब स्मेल वगैरह आती है, स्मेल नहीं आ रही, स्मेल जब आ रही तो तुम्हें पता नहीं है। और मैं कभी करती हूँ इस तरह से इतना एकदम से। मैं भी प्रैंक में साथ था। अच्छा, डिग्गू को पता था। स्मेल वगैरह की बात तो इसलिए नहीं आती ना, क्योंकि मैंने ये चीज ऑब्जर्व की है कि ये एसी वगैरह शायद जब से लगा है तब से नहीं आती है स्मेल पार्ट वगैरह की। मतलब तुरंत ये बाहर निकाल देता है ना यूनिट से। डिग्गू कैसा लगा? बढ़िया। देखो डांटने वाला। हाँ, टूट जाएगा। तो फिर नवीन कैसा लगा फ्रेंड? कैसा लगा मेरा फाट? एकदम तो ऐसा लगा कैसी सहनाई बज रही थी वो हिरोमा। सही थी ना? मुझे ऐसा लग रहा था कि परमाणु ब्लास्ट तो नहीं हो रहे, हिरोमा शाका वो पता नहीं कौन सी सिटी थी। मजा आ गया यार मुझे तो। मजा आ गया, पाद के मजा आ गया। पर तेरे पापा की बार पर तेरे पापा की असलियत दिखाई दे गई। मतलब मेरे पेट में अगर कोई प्रॉब्लम है तो तेरे पापा ऐसे करेंगे। मतलब कितनी लात मारी, मुझसे बात मत करना तुम। तो फ्रेंड्स कैसे लगा ये प्रैंक? आज बहुत ज्यादा तेज आ रही थी, इसलिए लात मारने का मन कर रहा था कि लात मारने से शायद बंद हो जाए तेरे। तुम्हारे अब बजेंगे ना 4 बजे सुबह, तुम्हारे ऐसी लात पड़ेंगे, ठीक? देखते तुम्हारे बंद होते कि नहीं होते, ठीक है? तो फ्रेंड्स कैसे लगा है प्रैंक कमेंट करके बताना, ठीक है? पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब कर लेना जो मेरे चैनल पर नए आए हो। तो डुगू फ्रेंड्स को बाय कर दो। बाय बाय। ऐसे कौन करता है? ढंग से करो। बाय। बाय। चलो आ जाओ।
चलो आओ आओ आओ। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट प्रैंक में, बाय।